अगर आपका ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव है और आपको खांसी हो गई है, ये पीपर है, खांसी का रामबाण इलाज। इसे कूट लीजिए या मिक्सी में बारीक कर लीजिए बिल्कुल, और एक कांच की शीशी में भर के रख लीजिए। रात में सोते समय आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच कूटी हुई पीपर, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये लेने के बाद में शरीर में हवा नहीं लगनी चाहिए, आप सीधे रजाई ओढ़ के सो जाएंगे। अच्छे से मिक्स करिए और इसको लेकर और सो जाइए। 3 दिन में खांसी छूमंतर हो जाएगी।